तो गाइस एक नॉर्मल बाइक जो 60-70 की स्पीड में भागता है तो कितना ज़्यादा हीट होता है। अगर सुपर बाइक सोचो 100-200 की स्पीड में भागोगे तो कितना ज़्यादा हीट होएगा। तो इस राइडर के साथ ऐसा ही सीन होता है, बाइक जो ओवर हीट हो जाता है, रेडिएटर से जो कूलिंग लीक कर जाता है। ऐसे और वीडियो के लिए डू सब्सक्राइब।